इनफॉर्मेटिव और बहुत ही यूजफुल है। वो इसलिए क्योंकि ये जो देश दुनिया भर में कोरोना नाम की महामारी बहुत तेजी से जो फैल रही है ना, इसके लिए हम लोगों का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। और इसके लिए हमें हेल्दी खाना, हेल्दी रहना बहुत जरूरी है। वो कहते हैं ना, प्रिकॉशन इज बेटर देन क्योर। आप अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग करने के लिए घर का बना हुआ खाना खाइए, हरी सब्जियां खाइए, फल फ्रूट खाइए, ड्राई फ्रूट्स खाइए और इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक पीजिए। अब आप सोच रहे होंगे इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक क्या होता है, तो ये मैं आज आपको बताऊंगी कि आप अपनी खुद की इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक कैसे बना सकते हैं। वैसे ये ड्रिंक मुझे मेरे डैडी ने बनाना सिखाया है। हम बचपन से पीते हुए चले आ रहे हैं इसको। हमें हल्का फुल्का सर्दी जुकाम खांसी होता था तो डैडी सबसे पहले हमें यही ड्रिंक बना के पिलाते थे। डैडी इसको काढ़ा बोलते थे और मैंने इसको नाम दे दिया है इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। तो ये ड्रिंक आपको कब, कैसे और क्यों लेनी है ये मैं आपको बनने के बाद बताती हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना कि पता चले आप बना लो और फटाफट से पी लो। इसको पीने का एक प्रॉपर टाइम है और कैसे पिया जाना है और इसको पीने के बाद क्या क्या आपको करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो बने रहिए लास्ट तक। ये ड्रिंक मेरी फैमिली में तो यूज होती ही है, बट अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने ये अपने फ्रेंड्स को बनाकर भी पिलाई थी। तो उनको ये इतनी इफेक्टिव, इतनी अच्छी लगी टेस्ट में भी, तो उन्होंने मुझसे कहा कि ये इतनी अच्छी और टेस्टी है और इफेक्टिव भी, तो ये बाकी सबको भी पता होनी चाहिए। तो उन्होंने मुझसे कहा, तो कहीं ना कहीं मैं ये ड्रिंक आप सबके साथ इसलिए भी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं कि ये DIY होममेड इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक कैसे बनेगी, या फिर डैडी की लैंग्वेज में कहें कि ये काढ़ा कैसे बनेगा। लेट्स गो। बताशे, 7 से 8 काली मिर्च, 7 से 8 लौंग, थोड़ा सा अदरक और कुछ तुलसी जी के पत्ते, 1 चम्मच अजवाइन, थोड़ी सी पिसी हुई दालचीनी, थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हींग। ये सामान मैंने 2 लोगों के हिसाब से लिया है। इसमें मैं 1.5 गिलास पानी डाल रही हूँ। और जब तक ये गर्म हो रहा है इसमें हम बताशे डाल देंगे। और अगर आपके पास बताशे नहीं है तो आप इसमें शहद भी यूज कर सकते हैं। 1.5 चम्मच शहद डाल दीजिए। अब हम इसमें पिसी हुई हींग डाल देंगे और नमक डाल देंगे, पिसी हुई दालचीनी डाल देंगे और जो हमारे पास काली मिर्च, लौंग, अदरक, तुलसी जी के पत्ते और अजवाइन है इसको भी हम कूट के इसमें डाल देंगे। हमारी ड्रिंक बन गई, हमने पी ली और हम सो गए। बट इस ड्रिंक को पीने की कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, वो अब आप सुन लीजिए। ये ड्रिंक आपको तभी लेनी है जब आपको सर्दी है, जुकाम है, फीवर है, शरीर में हरारत है, तभी आपको ये ड्रिंक लेनी है। और इस ड्रिंक को लेने के बाद आपको ठंडा पानी नहीं पीना है, आपको हवा में नहीं जाना है
और आपको वॉक करने नहीं चले जाना है, आपको ये ड्रिंक पीकर सो जाना है। तो ये कुछ कंडीशंस हैं। तो ये ड्रिंक जब आपको ये सारी तकलीफें हो, ये सारी प्रॉब्लम हो तभी लें, अदरवाइज नहीं। तो अब जिस किसी को भी ये प्रॉब्लम है, सर्दी जुकाम बुखार खांसी जो भी है, अब आप सब लोग फटाफट से ये ड्रिंक बनाइए और पी लीजिए और हेल्दी हो जाइए, जिससे कि कोरोना आपका कुछ भी ना बिगाड़ पाए। तो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो आप इसको लाइक करिए, सब लोगों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट फ्राइडे एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।